हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब कोई। आशा करती हूँ आप लोग सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मज़े में होंगे। मैं भी ठीक हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ और मज़े में हूँ। आप लोगों ने एक कहावत तो सुनी होगी ना, घोड़े बेच के सोना। आपको पता है लोग कैसे सोते हैं जब वो लोग घोड़ा बेच के सोते हैं। आइए चलिए दिखाती हूँ मैं आपको, मैंने कैसे ये घोड़े बेच के सोने वाले को टॉलरेट किया इतने सालों में। आइए मैं दिखाती हूँ। जस्ट आप देखिएगा, ठीक है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये सुनिए उनका घुर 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 घुर। सुन रहे हैं, खुद तो सो जाते हैं घोड़े बेच के, और मैं रात भर जगती रहती हूँ, रात भर जगती रहती हूँ, रात भर। अब किसे नींद आएगी, ये ऐसा घुर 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 की आवाज़ में। इसे कहते हैं घोड़ा बेच के सोना।